बात सच्ची है मगर थोड़ी सी कड़वी है। जिंदगी में कभी कभी कुछ चीज़ों को छोड़ देना ही बेहतर होता है। जैसे वो सवाल जिसका जवाब ना मिला हो, वो हाथ जो वक्त आने पर साथ छोड़ दे, वो रिश्ता जहाँ पर हमारी कोई वैल्यू नहीं होती है, वो इंसान जो सिर्फ मतलब के लिए साथ होता है, वो जगह जहाँ पर सिर्फ हमें तकलीफ़ें मिलती हैं, और वो उम्मीदें जहाँ से हमेशा हमें निराशा मिली है, छोड़ देना चाहिए। उम्मीद, आशा, मेहनत, भरोसा अगर रखना ही है तो सिर्फ अपने पे रखिए, है ना।